नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपको मेरे चैनल फोटोग्राफी एंड ब्लॉगिंग पे। आज मैं आपको दिखाऊंगा NS160 ग्रे कलर पे आप कैसे स्टिकर मॉडिफिकेशन करवा सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, हमने NS160 में मॉडिफिकेशन स्टार्ट कर दी है। पिछले बार जो मेरा बाइक पे था वो वाइट बॉर्डर हमने इंस्टॉल कर दिया, बट इस पर ग्रे कलर पे हम ऑरेंज लगवा रहे हैं। अगर आप ऐसे मॉडिफिकेशन पाना चाहते हो, आपके बाइक में आप कुछ भी ऐसे मॉडिफिकेशन करवाना चाहते हो तो इस शॉप पे आ जाओ। इस शॉप का नाम है स्टिकर पॉइंट। अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन रहेगा तो उससे पूछ लो और आप जो बोलोगे वो मॉडिफिकेशन ये करवा देगा। तो मेरा भाई, उसका नाम है तन्मय। अगर आप आना चाहते हो प्लीज़ आ जाओ इस शॉप पे। आपको डिस्क्रिप्शन पे एड्रेस पूरी तरह से दे दूँगा, अगर आना चाहते हो तो आ जाओ। और आप जैसे कि देख सकते हो, हमने स्टार्ट कर दिया मॉडिफिकेशन। हमने 160 पे बॉर्डर किया है, पीछे जो 160 लिखा थे उस पर भी बॉर्डर किया है। आपको पूरी तरह से ये वीडियो देख लो तो समझ आ जाएगा कैसे हमने पूरी तरह से स्टिकर मॉडिफिकेशन ऑरेंज कलर पे करवाया है। ठीक है, तो हमारा जो मॉडिफिकेशन था वो फिलहाल कंप्लीट हो चुका है। आप लोग एक सिनेमैटिक शॉट इस NS160 ग्रे कलर वर्जन का मॉडिफिकेशन शॉट देखो। दोस्तों, वीडियो खत्म करने से पहले आप लोगों के पास एक रिक्वेस्ट था, प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना मेरा चैनल, क्योंकि इस वीडियो को मैंने बहुत मेहनत से बनाया। अगर आप ऐसे मोटिवेशन वीडियो पाना चाहते हो तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर देना।